Now I'm sitting in this sort of a setup because transformation is all done. I'm shooting this intro after it. So मैं स्टार्टिंग में ऐसे पूरा ट्रांसफॉर्मेशन रिवील नहीं करना चाह रही थी, इसलिए दिस वियर्ड सा बैकग्राउंड, वियर्ड सी लाइटिंग. बियर विथ मी. इन अ वाइल आई एम गोना बी स्टार्टिंग द होल ट्रांसफॉर्मेशन का थिंग. इट टुक मी लाइक 3 days टू फिनिश इट ऑल अप एंड आई एम सो हैप्पी, सो प्लीज विद द करेंट बैकग्राउंड. दिस इज नॉट गोना बी लाइक माई फाइनल वन, लाइक दिस इज नॉट समथिंग आई एनविजन, बट दिस इज सॉर्ट ऑफ एन इंटरमीडिएट थिंग. सो या आई एम रोलिंग विथ इट. आई कीप ऑन अपडेटिंग इट एंड मेकिंग सच वीडियोज फॉर यू. नाउ इफ यू डोंट फॉलो मी ऑन माई इंस्टाग्राम, सो यू मस्ट बी सीइंग कि मैंने बहुत टाइम से कुछ अपलोड नहीं डाली. तो जो इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हैं उनको तो पता ही है क्यों ऐसा हुआ, बिकॉज माई कैमरा वेंट ऑन रिपेयर फॉर 20 days. और या इसके बिना क्या ही शूट कर सकती हूँ मैं, सो इसलिए कोई वीडियो नहीं थी. बट नाउ आई एम ऑन लाइक बैक ऑन द नॉर्मल शेड्यूल. आई हैव क्वाइट अ फ्यू गुड वीडियोज लाइंड अप. लेट्स सी. नाउ आई वॉन्टेड टू टॉक टू यू गाइज अ लिटिल बिट बिफोर लाइक आई स्टार्ट शोइंग यू द ट्रांसफॉर्मेशन का प्रोसेस एंड एवरीथिंग. इफ यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन माई ब्लैबरिंग, यू कैन स्किप टू द गुड पार्ट. आई विल मेंशन द टाइम स्टैम्प समवेयर ऑन द स्क्रीन. गो अहेड, वॉच द ट्रांसफॉर्मेशन, नो हार्ड फीलिंग्स. But those of you who really want to listen to me, then just keep on watching. So the first thing that I'm gonna be talking about is I tried to make this video a little dynamic. Like last videos ki tarah maine sirf ek jagah tripod laga ke aur pura shoot nahi kar diya. I tried to take some clips from different angles. It's not perfect, it's very immature, but consider this my first project in dynamic videography. I'll get better with time, but this is the start. I hope you bear with me. The second thing is ki while I was doing this whole transformation ka aas paas bahut kaam chal raha tha aur bahut awaazein thi. तो वाइल डूइंग द प्रोसेस ऑफ दिस होल ट्रांसफॉर्मेशन आई हैवन्ट टॉक्ड मच. इट्स मोर ऑफ अ टाइम लैप्स सॉर्ट ऑफ अ वीडियो. मैंने इधर उधर बीच में थोड़ा बहुत समझाया है, ऐसा नहीं है कि आई हैवन्ट टॉक्ड एट ऑल. बट ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ मी डूइंग दिस आई हैवन्ट टॉक्ड बिकॉज ऑफ द ऑब्वियस रीजन्स आई जस्ट स्टेटेड. द थर्ड एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग दैट आई वॉन्ट टू से इज दैट कि आई एम चेंजिंग माई कॉन्टेंट अ लिटिल बिट. Actually, no, changing will be a wrong word. What can you say? Like, I'm expanding my content a little bit. It's gonna be 80-85% nails still because I love doing nail art. I cannot leave it. But I realized ki I have so much more to share with you guys. Like my routines or the food recipes I do with my mom and dad. Or maybe some more travel vlogs, some daily routine ka vlogs. Hauls, clothing hauls and everything. So I thought let's share it with you guys because YouTube is such a vast platform na. I can share so much. मेरे Instagram पे भी थोड़ा सा change होगा. I hope you give me still the love you have showered on me till now. You still like the content that I'm gonna be putting from now on, and I hope I'm able to like make good content out of the topics I just shared with you. So yeah, that was the third thing I want to talk to you about. I believe this is it. Now we move on to the transformation. I'm gonna be sort of a sutradhar yahan pe. Tum log ko sab samjhati jaungi. Pehle din kya hua, dusre din kya hua, teesre din kya hua. Because as I said, I haven't talked much during the process. So yeah, let's get on with the transformation. Starting with the day one, that was on 19th of March, right after Holi. I was procrastinating so much for this transformation. But later I figured ki I just have to start from somewhere. So I started with stage one, that was cleaning. Like I deep cleaned the entire this area before putting in the new thing. So here are some clips of the cleaning. I haven't taken much, so enjoy.
नाउ वी फिनिश्ड क्लीनिंग लाइक 19th ऑफ मार्च को ही हमने पूरी क्लीनिंग फिनिश कर दी थी. 20th ऑफ मार्च मुझे जाना था इसलिए मैंने कुछ भी नहीं किया, बट 21st ऑफ मार्च को मैक्सिमम इंस्टॉलेशन मैं कंप्लीट कर चुकी थी. सो आई बिलीव मॉम और मैंने ही पूरा किया, डैड को कुछ काम था तो वो चले गए थे. तो 21st मार्च को हमने पूरा इंस्टॉलेशन किया. आई हैव टोल्ड एवरीथिंग अबाउट द थिंग्स आई ऑर्डर्ड फॉर दिस पर्टिकुलर बैकग्राउंड ट्रांसफॉर्मेशन. सो या यू गो हैड वॉच इट एंड देन वील टॉक अबाउट द डे 3. So the first thing I got for this transformation are these curtains. If you can see them, my basic idea was to cover those off-white walls na around the shell because wo na mere background ko thoda sa dull kar rahi thi. Now I know I could have like painted them and changed the color of them, but I didn't do that for two reasons. The first one being very obvious ki it would have been like a very tedious task for me. And the second thing is कि अगर मैं उसको paint कर देती तो वो फिर वही color की रह जाती. But with these curtains, like if I want to change my background for Diwali or for Christmas or some other festival ना, I can just switch up the curtains and the whole look will be according to the particular festival. So I ordered these curtains from Meesho. Link मैं सारे products के ना description box में डाल दूँगी. So in case you want to buy something for yourself, check the description box, okay? So I got them from Meesho for around 800 or 900 rupees and ये दो का set है plus these are 9 feet long. So मेरे लिए ये बहुत ही cool थे. The only thing is that कि Meesho की site पे जब मैंने इनको देखा था तो मुझे लगा था ये white color के curtains है, but they're sort of shimmery blush pink. So I was a little ticked about that, but when I put it against the background in the shelf, I was like okay, it will do. वाइट होते तो मुझे ज़्यादा अच्छे लगते, तो मे बी लेटर ऑन मैं एक वाइट कर्टन का पेयर भी ले लूँ, बट फॉर नाउ दिस इज द फर्स्ट थिंग दैट आई गॉट. I got is something to put over those curtains to like just to decorate around the background, and the thing I got is this sort of like wall hanging jhula almost whatever you want to call it. This is like macrame ka bana hua ye pura, and this is like wooden base iska. Ye bhi maine Meesho se liya tha somewhere around 400 something. Anyways, price main sab screen pe mention kar dungi. This is such a nice thing to have in the background. इसके ऊपर कुछ भी रख सकते हो, मतलब कुछ वीडियो शूट करो किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट का, सो उसके प्रोडक्ट्स यहाँ पे रख सकते हो बैकग्राउंड में, तो एक बहुत अच्छा सा नाइस टच मिलेगा. प्लस आई लव दिस मैक्रमे का डिटेल. आई माइट गेट अ फ्यू मोर टू डेकोरेट अराउंड माई रूम, बट फॉर नाउ फॉर माई बैकग्राउंड आई एब्सोल्युटली लव दिस.
on that jhula which I showed you like in the previous clip. And uske liye I got something, some LED letters. Of course, KC, my name is KC. मैंने वो DIY भी किए थे और तब से मुझे लग रहा था कि मुझे कुछ KC चाहिए वहाँ रखने के लिए. I wanted like a full neon Kia Chen का sign, but it's too expensive, you guys. उसके लिए बहुत सारा सोचना पड़ेगा, like what font I want, what light I want and everything. तो maybe in future I'm gonna do that, but for now I got something else. Amazon से ख़रीदा, इतने बड़े डब्बे में आया है एंड आई एम रियली हैप्पी बिकॉज इट्स वेरी सिक्योरली पैक्ड. इतने बड़े डब्बे में भी द लेटर्स केम इन साइड दिस इंडिविजुअल बॉक्सेस. सो लेट मी ओपन दिस एंड आई विल शो यू. ऑल राइट यू गाइज, सो ऐसे रैप्ड अप होके आती है. दिस इज़ लाइक प्रिटी थिक सॉर्ट ऑफ कार्डबोर्ड का मटेरियल, तो ये बहुत अच्छे से सिक्योरली इसको पैक करता है. एंड दिस इज़ द लेटर के. नाउ इसमें बैटरीज नहीं आती हैं, यू हैव टू पुट टू डबल ए बैटरीज एंड वेन यू स्विच इट ऑन दिस इज़ हाउ इट लुक्स. इट लुक्स सो प्रिटी यू गाइस. तो बैटरी ऑपरेटेड है, इसमें कोई भी वायरिंग का चक्कर नहीं है. सो आई वॉन्टेड समथिंग लाइक दैट, क्योंकि इफ यू हैव सीन माई प्रीवियस बैकग्राउंड, उसमें मुझे केसी के ऊपर लाइट लगाने के लिए वायरिंग वगैरह करनी पड़ी थी. बट दिस इज़ प्रिटी गुड, ये बैटरी ऑपरेटेड है, जस्ट अ क्लिक ऑफ स्विच एंड इट्स ऑफ. I got a C as well. Let me show you. All right. So this is the letter C again. This is how it switches on and with a flick of switch, it switches off. Again, ये battery के साथ नहीं आता है, तो two AA batteries you require to light this up. Now the next thing I got are these two huge bags of fake flowers. If you can see. Now I got these from a local market here, Chowk Bazaar. Like if you have seen मेरे January में weekly vlog, the only weekly vlog I did this year. So I went to Chowk Bazaar for some purchasing. मैंने कहा था मैं बाद में दिखाऊंगी. So this is the thing I went for. क्योंकि वहाँ पे ना सिर्फ fake flowers बहुत अच्छे और बहुत inexpensive price में मिल जाते हैं. ओके, मैं सारा तो नहीं दिखा पाऊंगी यहाँ पे ऐसे एक एक चीज़ खोल के, बट आई विल जस्ट गिव यू अ ग्लिम्स ऑफ फ्यू थिंग्स दैट आई गॉट. सो फर्स्टली आई गॉट दिस सेट ऑफ लीव्स. आई रियली लव दिस लाइट ग्रीन का शेड और ऐसे लंबे लंबे से ना बड़े सुंदर से दिखते हैं ये. सो दिस इज द फर्स्ट सेट ऑफ लीव्स आई गॉट. मेरे पास दो सेट्स हैं पूरे पूरे जो बन जाएंगे, सो दैट आई कैन स्विच देम अप व्हेनेवर आई वॉन्ट. सो दिस इज द फर्स्ट सेट ऑफ लीव्स. The second set of leaves is my absolute favorite. Like if you follow me on my Instagram, you would see कि मैं actually जो ऐसा पेड़ है ना उसी के सामने ज़्यादातर like stories डालती रहती हूँ. And if you can guess, yes, this is the one. ये मुझे इतना pretty लगता है. Actually में लगा हुआ है घर में और yeah, its leaves are so pretty, so beautiful. So I had to get this one for myself. Now, ये तो हुई लीव्स की बात. आई गॉट सम प्रिटी फ्लावर्स ऑल्सो. द फर्स्ट वन इज दिस रेड फ्लावर का बंच है. ऐसे मेरे पास काफ़ी सारे बंचेज हैं टू मेक इट लुक प्रिटी थिक एंड डेंस. सो या ऐसे मेरे पास बहुत कुछ रखा हुआ है. यू विल सी वंस आई डू द होल ट्रांसफॉर्मेशन. और मैंने एक्चुअली वहाँ पे बैकग्राउंड में लगाऊंगी. नाउ किस में लगाऊंगी, क्योंकि ये फूल ऐसे ही तो मैं कहीं भी चिपका नहीं सकती ना, वो लुक नहीं आएगा, बहुत चीप सा लगेगा. सो फ्रॉम द सेम शॉप आई गॉट लाइक अ ह्यूज बास्ट. लेट मी शो यू. So it came packed inside this white color ka dabba. Now I believe it's in two parts, kyunki ye itna chhota to nahi hai. Let me open it first. So as you can see ye do parts mein hai aur ye aise kuch fix hota hai. Okay, so first of fix karna padega, which I'll show you. But panni hata ke dikhaun to ye kuch aise dikhta hai. एंड इट्स सच अ प्रिटी कलर. ऐसे ब्लैक कलर है जिसपे गोल्डन कलर के स्प्लैटर हैं और मुझे ऐसा लगा कि वो वाइट पर्दे के कॉन्ट्रास्ट के साथ कुछ डार्क में ना बहुत प्रिटी लगेगा. एंड कैन यू सी, अगर मैं इसमें से रेड फ्लावर्स रखूँ तो ये कितना सुंदर सा दिखेगा. सो दैट्स वाई आई गॉट दीज एंड आई होप इट टर्न्स आउट एज आई हैव एनविजन्ड. Oh, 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 oh
guys, this was all the setup you saw till now. Now I didn't want to leave the shelf because वो shelf वो खुद में ही बहुत सुंदर है और उसमें polishes लग जाती है तो कुछ करने की जरूरत नहीं होती. But I still wanted something little bit for my shelf and for that I got these little planters. If you can see how beautiful they are, like they're trending so much right now on my Instagram. Whenever I see some sponsored post, some ad or something, these always pop up. Now I got this in 4K set, so they have like different little ladies here. ये पॉटेड नहीं आए थे, ओके, ये प्लांट्स ऐसे लगे नहीं आए थे, ये मैंने लगाए हैं. एंड यू सी दैट वीडियो प्रिटी सून बिकॉज आई हैव शॉट दैट वीडियो ऑफ मी एंड माई फादर प्लांटिंग दीज टुगेदर. सो ये दो हैं एंड लेट मी शो यू द अदर वंस ऑल्सो. सो दीज आर द रेस्ट टू ऑफ द सेट और ये मैंने मीशो से लिए थे अराउंड 300 or 400 के. सो इट वॉज प्रिटी इनएक्सपेंसिव बिकॉज मैंने अमेजोन पे देखे थे उसमें 1000-1200 के थे एंड मीशो पे आई गॉट देम फॉर प्रिटी चीप. दे आर प्रिटी लाइट इन वेट बिकॉज दे आर नॉट मेड ऑफ दैट चीनी मिट्टी और एनीथिंग लाइक दैट. दे आर मेड अप ऑफ सम सॉर्ट ऑफ फाइबर. दे आर प्रिटी स्टर्डी बट दे आर प्रिटी लाइट वेट विच इज परफेक्ट टू पुट ऑन माई शेल्फ कि उस पर ज़्यादा भार नहीं पड़ेगा बट समथिंग क्यूट सी विल बी देयर. जैसे कि मैंने बताया कि डे टू में मैंने पूरा ट्रांसफॉर्मेशन इंस्टॉलेशन मॉम और मैंने खत्म कर दिया था. डे थ्री पे सिर्फ ये पॉलिशेस जमानी बची थी एंड आई बिलीव आई मेंशन इन सम वीडियो दैट आई एम गोना मेक इट होल इंडियन ब्रांड का नेल पॉलिश शेल्फ एंड दैट्स व्हाट आई डिड एंड हाउ वी इंस्टॉल दीज पॉलिशेस इन आवर शेल्फ. यू गो एंड वॉच दैट. ये था पूरा ट्रांसफॉर्मेशन जो 3 दिन चला. लाइक मैं इसको 2 दिन में भी खत्म कर सकती थी बट सिंस आई वॉज हैविंग माइग्रेन द सेकेंड डे आई वॉज वर्किंग मैंने इसको 3rd डे भी स्ट्रेच किया. मॉम एंड डैड ने बहुत हेल्प करी एज ऑलवेज. मुझे आउटकम बहुत पसंद आया. आई होप तुम लोग को भी पसंद आया हो. टॉप 3 थिंग्स की बात करें सो फर्स्ट नंबर पे ऑफकोर्स ये फ्लावर्स हैं बिकॉज मुझे ना बैकग्राउंड में कुछ तो ऐसे फ्लावर्स पसंद हैं. I know I cannot make a real plant survive here क्योंकि यहाँ पे ऐसी कोई sunlight भी नहीं आती plus यहाँ बहुत गर्मी हो जाती है. So I went with fake flowers and they look so beautiful. That flower vase is like popping up so much in front of that light color का curtain ना and I absolutely love it. The second thing that I absolutely love is that K over there. मेरे को बहुत मन था कुछ neon sign लाने का so I thought this is the second best option. मुझे लगा था वो झूला इतना बड़ा होगा कि एसी दोनों फिट हो जाए बट एक ही प्रॉपरली फिट हो रहा था तो मैंने कहा चलो एक्सचेंज करके कभी के कभी सी कुछ भी रख लेंगे. सो दैट्स द सेकेंड थिंग आई एब्सोल्युटली लव अबाउट दिस ट्रांसफॉर्मेशन. एंड द थर्ड थिंग आर दोज प्लांटर्स विच यू कैन नॉट सी इन द फ्रेम सैडली बिकॉज वो थोड़े हाइट पे हैं और फिर फ्रेम सही नहीं बैठता इसलिए मैं उनको फ्रेम में नहीं लिया बट मे बी आई विल पुट देम इन सम सॉर्ट ऑफ रील का डेकोर और मेरे नेल आर्ट के लिए. सो यू गेट टू सी देम, डोंट वरी. लेट मी नो इन द कॉमेंट्स डाउन बिलो तुम लोग को क्या सबसे ज़्यादा पसंद आया. एंड येस ऑफकोर्स इफ यू टेक एनी आइडिया फॉर योर बैकग्राउंड फ्रॉम दिस वीडियो डू टैग मी. आई वुड लव टू सी दैट. आई विल मेंशन माई इंस्टा हैंडल समवेयर हियर ऑन द स्क्रीन. प्लस या इफ यू लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू गिव इट अ बिग फैट थम्स अप. सब्सक्राइब टू माई चैनल, इट्स टोटली फ्री, कंप्लीटली फ्री. ऑल यू हैव टू डू इज क्लिक द बटन एंड ऑफकोर्स डोंट फॉरगेट टू रिंग द बेल आइकन बिसाइड इट सो दैट यू गेट नोटिफाइड एवरी time I upload a new video. And as I always say, maintain social distancing, stay safe, be kind to the animals around you, keep yourself hydrated, and yeah, I'll catch you in the next one. Bye bye.